मैंने अपने रूम के बाहर जाके देखा कौवे ऐसे भटक रहे थे जैसे पढ़े लिखे लोग नौकरी के लिए। तो तुरंत मैं अपने रूम में आ गई और साथ में थोड़ा चावल ले गई और उनके खाने के लिए रख दिया। वो भी आ गए भुक्कड़ों की तरह खाने के लिए और आपस में बातचीत करने लगे। चलो ठीक है, कोई तो गरीब है, उन्हें दया तो आए हम पे, चावल ही सही पर खाने को तो दिया। हाँ हाँ जरूर, खा ले तू पेट भर के। और ये सब बात करते हुए उन्होंने आपस में सबने पेट भर खाना खाया और चले गए। लेकिन कुछ टाइम बाद एक कौवा और आया और वो भी भरपेट खाना खाने लगा। तब तक हमारा पानी का दोना उड़ चुका था। सब्सक्राइब प्लीज़।